इस बूढ़ी औरत के पास एक टूटा हुआ गिलास होता है जिसे वह मोमबत्ती की सहायता से जोड़ रही होती है, लेकिन तभी वहाँ पर एक इसकी सहेली आ जाती है और वह इसका मजाक उड़ाने लग जाती है। इससे यह बूढ़ी औरत बहुत दुखी हो जाती है और यह सब कुछ उस बूढ़ी औरत का पति देख लेता है और वह अपनी पत्नी के लिए एक गिलास बनाने लग जाता है। यह एक ऐसा गिलास बना देगा जिसे आप देखकर हैरान हो जाओगे। उससे पहले अगर आप हनुमान जी को मानते हो तो हमारे चैनल को फॉलो करके शेयर कर देना, जिससे आपके ऊपर हनुमान जी की कृपा बनी रहेगी। और यह आदमी थोड़े समय में एक गिलास बना देता है और उसे अपनी पत्नी को दे देता है, जिससे इसकी पत्नी बहुत खुश हो जाती है।